अगर रात के 2 बजे एक सुनसान से स्कूल में अगर आपको कोई पीछे से बुलाए कि मास्टर जी आप आ गए, तो क्या आप पीछे मुड़ के देखेंगे? हेलो गाइस, मेरा नाम है सतीश कुमार, मैं हूँ बिहार से। अगर मैं आज आप लोग के लिए एक न्यू हॉरर स्टोरी लेके आया हूँ। यह कहानी एक उत्तर प्रदेश के छोटे से गांव से है। गांव के बाहर एक सरकारी स्कूल था, जिधर सुबह में तो सारे लोग मास्टर स्टूडेंट सारे लोग जाके पढ़ाई करते, रात को तो सब चले आते थे। पर उधर रात को बस एक रामलाल नाम का चौकीदार रुकता था, जिससे वो गांव वाले उधर बहुत बहादुर बोलते थे कि तुम बहुत बहादुर हो। हाँ, रामलाल को ऐसे भूत प्रेत की बातों पे भरोसा नहीं था कि वो सब कुछ होता है। बस एक रामलाल नाम का चौकीदार रुकता था, जिससे वो गांव वाले उधर बहुत बहादुर बोलते थे कि तुम बहुत बहादुर हो। हाँ, रामलाल को ऐसे भूत प्रेत की बातों पे भरोसा नहीं था कि वो सब कुछ होता है। एक दिन रात के 2 बजे रामलाल ऐसे ही स्कूल के बरामदे पे बैठा था। तभी उसको अचानक से ऐसे छत के ऊपर से चेयर को जिससे घसीटने का आवाज़ आता है वैसा कुछ उसको साउंड हुआ। फिर उसको ऐसा अचानक से लगा कि शायद कोई चोर आ गया हुआ। तो रामलाल ने अपना टॉर्च उठाया और सीढ़ी पे चढ़ के जाने लगा। तभी जब वो इस छत के ऊपर गया तो देखा सारे दरवाजे तो बंद है, पर एक दरवाजा था साइड के रूम का, वो खुला हुआ था। फिर जब वो ऊपर जाके वो रूम को देखा तो रूम पे तो कोई नहीं था, बस दरवाजा खुला था। तभी उसके पीछे से एक बच्चे की आवाज़ आई कि मास्टर जी आप आ गए। रामलाल ने पीछे मुड़ के देखा तो कोई भी नहीं था। रामलाल का डर से पूरा गला सूख गया। वो अपनी टॉर्च उठाई और नीचे दौड़ के भागा और स्कूल के बाहर जाके वो बैठ गया। पूरी रात स्कूल के बाहर वो बैठा रहा। जैसे ही सुबह हुआ, रामलाल ने ये बात पूरे गांव वाले को बताई। एक बुजुर्ग ने बोला कि हाँ, इस स्कूल में एक बच्चे का मौत हो गया था बीमारी की वजह से। तभी से इस स्कूल में ऐसा देर रात को चेयर घसीटने की आवाज़, बच्चे का आवाज़ बहुत लोगों ने सुना है। कुछ दिनों के बाद रामलाल ने उधर से काम छोड़, सच क्या है वो अभी तक किसी को भी मालूम नहीं, लेकिन अभी भी उधर रात को ड्यूटी करने से सब मना करते हैं। इस वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। अपनी कमेंट राय में दें कि आपको कैसा लगा, आपकी राय क्या है। इधर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करें। अगर नए चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।